Thank you, thank you, thank you. Thank you, God. Thank you, universe. Thank you, God, for giving me this beautiful day. Thank you, God, for giving me these beautiful moments. Thank you, God, for giving me this wonderful magical session, which is bringing more and more miracles in my life. Thank you, thank you, thank you. Thank you, God, thank you, universe. Thank you, God, thank you, universe. We bless all the doctors, all the nurses, all the staff of different hospitals. We sprinkle magic dust to each and every patient for their well-being. Whatever hospital you know, just sprinkle the magic dust on each and every hospital. May the magic dust get sprinkled in all the hospitals of your city. Thank you, thank you, thank you. Thank you, God, thank you, universe. Thank you, God, thank you, universe, for giving me wonderful parents, as they have given me a comfortable life. And what I am today is because of my parents. Thank you, thank you, thank you. I love you, Papa. I love you, Mama. Thank you so much for being into my life. Thank you, thank you, thank you. I love you, God. I love you, universe. Thank you, God. Thank you, universe, for giving me my besties, my best siblings. They love me, they protect me, they support me whenever I am in need. Thank you, God. Thank you, universe. Thank you, thank you, thank you. Thank you, God. Thank you, universe, for giving me a perfect health. My cells are healthy, my organs are healthy, my systems are healthy, and they are functioning perfectly fine. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Thank you, God. Thank you, universe. Thank you for giving me the work that I am doing. Thank you for giving me the opportunities that I am taking on. Thank you for giving me the failures which are giving me lessons every day. Thank you, God. Thank you, universe. I love these failures. I'm learning from each and every failure. Thank you, thank you, thank you. Thank you, God. Thank you, universe, for giving me the success in my relationships, success in my profession, success in my health, and success in giving time to my loved ones. Thank you so much, God. Thank you so much, universe. Thank you, thank you, thank you. I love you, God. I love you, universe. May the blessings to all. Thank you so much. Thank you, thank you. Yeah, a grateful heart is a magnet for miracles. Thank you, God. Thank you, universe. Thank you so much. So the yesterday's practice was... मोनिका, यस, इसपे एक चीज थी जो दो दिन में मेरे को आती है, तो मैंने कहा आज शेयर करूं। तो बेसिकली उसमें मेरे को ये आता है कि जो हम जब आप जैसे हॉस्पिटल्स वगैरह को वो करते हो ना, है ना, तो उसमें बेसिकली उस समय ना मेरे को तो ये लगता है कि हम डॉक्टर्स नर्सेस इट्स गुड पेशेंट्स वगैरह पे डाल रहे हैं, लेकिन द वे आई डोंट नो आई विजुलाइज इट एज डिफरेंट, मेरे को दिखता है डिफरेंटली, मैं पता क्या दिखता है मेरे को, क्योंकि आई फील कि एवरीबॉडी इज दिस वर्ल्ड इज डीलिंग विद समथिंग और द अदर, राइट। तो मैं ग्लोब देखता हूँ, मतलब पूरा यूनिवर्स देखता हूँ, जिसको ग्लोब मतलब अर्थ देखता हूँ, और अर्थ के ऊपर अपना हाथ देखता हूँ और उसमें स्प्रिंकल होता हुआ नीचे जा रहा है सबके पास, इट्स लाइक रेनिंग डाउन टू एवरीवन। मैं भी यही करती हूं, आई गिव इट टू द होल यूनिवर्स। Even Anmol, I feel the same thing. मुझे भी ऐसा ही दिखता है कि I see the whole globe, and then when Monica ji says कि we sprinkle dust, तो मुझे वही दिखता है, considering कि everyone in this world needs some sort of magic happening in their life. Exactly. No, actually क्या होता है कि everybody has their own horizon, and we start with one hospital, then many hospitals in that complete city, then state. But again, as we do lots of, I do meditation, Twin Hearts meditation, in which, you know, we are healing the brain chakra and heart chakra. And in that meditation, we bless the whole earth. Whosoever is suffering,
यू नो दे शुड बी आउट ऑफ दैट सफरिंग यू नो सो दैट इज व्हाई जब भी मैं एक बोलूं मेरे लिए वो पूरा फॉर मी इट इज द कंप्लीट यूनिवर्स सो दैट इज व्हाट वी गो ऑन यू नो फॉर यू नो डूइंग फॉर द कंप्लीट यूनिवर्स सो दैट इज राइट यू आर सेइंग एंड आई डू इट विद द यूनिवर्स ओनली तो इसीलिए छोटे से बिकॉज हमने लैंडमार्क में ये सीखा पहले हमने अपने पे काम किया देन वी क्रिएटेड अ बॉडी सिस्टम एंड देन यू नो देन द कम्युनिटी एंड देन द कंट्री एंड देन द यूनिवर्स कम्स ओवर देयर सो दिस इज हाउ वी गो अबाउट इट सो इट्स ऑल योर इमेजिनेशन वेयर एवर बिकॉज देयर इज एंडलेस एरिया इट्स अ कंप्लीट यूनिवर्स आपकी मर्जी आप इतना करो आपकी मर्जी आप इतना करो यही यूनिवर्स में अबंडेंस भी अबंडेंस है आप इतना मांगो इतना मांगो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है सो इट्स अप टू यू द मोर यू डू इट द मोर ग्रैटिट्यूड यू आर गोइंग टू गेट द मोर ग्रैटिट्यूड यू विल बी गेटिंग बैक यू नो सो इट्स अप टू यू कि आप उसको कितना ले सकते हो मैंने बताया था एक छोटी सी स्टोरी सुनाई थी व्हेन आई वाज डूइंग लॉ ऑफ अट्रैक्शन की सेशन ले रही थी जब मैं आई वाज डूइंग मास्टर ट्रेनिंग कोर्स ओवर देयर तो आई वाज वेरी हैप्पी एंड आई वाज राइटिंग माय गोल्स कि क्या देन दे सेड कि आप आज से मेरे ख्याल से 10-15 साल पहले किया होगा मैंने ये मास्टर ट्रेनिंग कोर्स तो उसने बोला कि आप लिखो कि हाउ मच अमाउंट यू वांट टू अर्न इन वर्क एरिया की बात कर रहे थे तो मैंने लिखा आई शुड गेट मंथली आई शुड गेट 3 lakhs उस टाइम 3 lakh रुपीज बहुत होते थे 3 lakhs a month I should earn, you know, 3 lakh, 5 lakh, जैसे लिखा था मैंने. And I was very proudly have written the things, you know. And then mentor told me to, you know, share your things with your buddy. आपके साथ जो बैठे उनसे शेयर करो अपना. तो मैं बड़ी proudly बता रही थी कि मैंने अपने लिए ये सोचा है और ये सब बड़े अच्छे बड़े शान से मतलब कर रही थी. वो छोटा सा बच्चा था मतलब it was like वैसे काफी छोटा था यंग सा लड़का था. और फिर वो जैसे ही मैंने उसको सुनाया yes ma'am बहुत बढ़िया I was very proud कि मैंने इतना वो करा और वो कहता उसने मैंने लिखा था 3 lakh रुपए महीने को उसने लिखा था I want to earn 3 lakhs a day wow imagine there is किसी ने मना थोड़ी किया था मुझे हम अपने limitations खुद ही लगा रहे हैं उसके बाद मुझे समझ आया था कि तो मैंने फिर मतलब मैंने कहा हमें realistic लिखना चाहिए तो कह रहे हैं व्हेन इट इज अ ड्रीम देयर इज नो रियलिस्टिक थिंग इट इज यू हैव टू अट्रैक्ट इट और आपको अट्रैक्ट करने के लिए उतनी आप देखो आप जितना करोगे आपको उतना ही शुक्राना करना पड़ेगा भैया आपको अगर ये कहते हैं ना कि आपको गिफ्ट चाहिए 40 का चाहिए 50 का चाहिए 1 lakh का चाहिए जितने का आपको उतना तो देना ही पड़ेगा ना यूनिवर्स को वो लेने के लिए उतना शुक्राना तो सो इट्स मे बी इट टेक्स टाइम But it will come true. 100% it will come true. So you have to make sure how you make yourself eligible for that thing. But किसी ने आपको limit नहीं लगाई है कि आप ये नहीं कर सकते आप ये नहीं कर सकते आप ये नहीं कर सकते किसी ने limit लगाई है There is abundance of money, abundance in relationships, abundance in work area, abundance in business, abundance in you know finances. So there is no end to it. The limitation is What we think, we are putting the limits. Nobody else. So, उस दिन के बाद मेरे को लगा yes, there is abundance of everything. Only thing we need to make sure that we are taking care of that. Yeah. But so, Monica, I'd like to add something here. Yeah, please. The fact कि जब मतलब subconscious mind या उसको देखते हो तो you realize कि law of life, law of belief is the law of life. ठीक है? So, but the problem is, I'll tell you. लोग क्या करते हैं ड्रीम्स देखने के लिए जो आपने बोला शुक्राना ऑफ कोर्स बट लोग क्या करते हैं ड्रीम्स तो बड़ी बड़ी देख लेते हैं पर उस पर खुद ही यकीन नहीं होता हूँ हाँ। उसका मजाक तो वो ड्रीम कभी मैनिफेस्ट नहीं आप अगर आपने देख ली 3 lakh सॉरी बट आपने देखी 3 lakh पर डे की लेकिन आपको यकीन नहीं है यार ये पॉसिबल ही नहीं है आपके दिमाग में द बैक ऑफ योर सबकॉन्शियस माइंड इट इज समवेयर कि इट इज यार ये कैसे होगा ये तो पॉसिबल नहीं है आपने मजाक में उड़ा दिया तो आप समझो कि वो देखना उससे अच्छा तो आप नहीं उससे अच्छा तो आप 3 lakh महीने की देख लेते नहीं उससे अच्छा 3 lakh महीने के लिए कम से कम आपको बिलीफ होता तो वो होती तो पॉसिबल आपके लिए ये बहुत बड़ा फैक्टर है सोच है ना वो सोच वो बिलीफ होना बहुत जरूरी है वो एक सोच लानी पड़ती है जो लोग रिच हैं आज की डेट में जो लोग उनमें वो जिगरा है वो उनको पता है मुझे इतने करोड़ कमाने हैं उन्हें करोड़ों में बात करते हैं हम लाखों में बात करते हैं सोच है ना लिमिटिंग बिलीफ है बिकॉज हमारे पेरेंट्स ने
बचपन से अपने पेरेंट्स के मुंह से सुना है, अरे पेड़ों पे नहीं लगते हैं पैसे, हार्डवर्क करके कमाना पड़ता है पैसा, तो वो हमें ये लगता है कि हमने हार्डवर्क इतना हार्डवर्क कर क्या किया, हमने इतना करेंगे तो उतना कमाना पड़ेगा. बट नाउ व्हेन वी हैव कम टू दिस एज, नाउ वी कम टू नो देयर इज सो मच ऑफ अबंडेंस. इट इज जस्ट द थिंकिंग, यू हैव टू ओपन अप द माइंड टू थिंक ऑल दोस थिंग्स. यू नो हमने कभी सोचा ही नहीं, कभी वो ड्रीम ही नहीं किया कि हमारे को ऐसे होगा. मैंने धीरूभाई, अच्छा धीरूभाई अंबानी की जब मैं बात वो कर रही थी, तो व्हाट ही डिड वाज कि ही मेड ही केम आउट ऑफ हिज, मतलब अब इंडिया कंट्री छोड़ के दूसरी कंट्री में वहां पे गया, और कंपनी में जो चाय मिलती थी वहां चाय फ्री में चाय मिलती थी. जो बंदा कंपनी में एम्प्लॉय बन के काम कर रहा है वो तो कंपनी की ही चाय पिएगा ना, वो थोड़ी फाइव स्टार होटल में जाएगा पैसे खर्च करके फाइव स्टार में बैठेगा. उसका विजन ही अलग है, उसका विजन ही अलग है कि मैं वो क्यों बैठा था, जस्ट टू सी व्हाट आर दे टॉकिंग अबाउट, हाउ आर दे प्लानिंग. हाँ, यस. आपको पता है, आपको मोनिका एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं आपको, मेरे दादाजी भी यही करते रहे, ठीक है. आई मीन ही यूज्ड टू, मतलब जितने भी पैसे मिलते थे वो महीने में फाइव स्टार होटल जाके चाय पियेंगे. क्यों? नॉट कि उन्हें चाय करनी नहीं, कैसे उठना है, कैसे बैठना है, क्यों? आप सोचो, सोचो, आप ये सोचो कि जिस आदमी ये प्लान कर रहा है या जिस आदमी के माइंड में सबकॉन्शियसली ये जा रहा है, अच्छा ये लोग ऐसे बैठते हैं. बोले मैं तो गांव से, बाबा जी वो लिटरली गांव देहात होता है ना, गांव से निकले थे, उनको नहीं आते तौर तरीके, सिखाने वाला नहीं, कोई बताने वाला नहीं, वो बेसिकली जाके वो सीख, अच्छा ऐसे. तो मतलब उनके दिमाग में चलता था कल को मैं बैठ, सोचो उनके विजन कहाँ चल रही थी, कल को मैं बैठूंगा तो मुझे पता होना चाहिए फॉल्क से कैसे खाते, इससे कैसे खाते, कैसे अमीर लोग बात करते हैं, कैसे बैठे रहते हैं, कैसे वो है. एंड दैट एक्चुअली, यू नो, आई रियलाइज इट टुडे जब आपसे बात करूं कि दैट एक्चुअली मैनिफेस्टेड सो वेल दैट ही बिकेम, यू नो, द जनरल मैनेजर ऑफ ऑल ओवर इंडिया 80s में, जब NTPC, मतलब नेशनल थर्मल कॉर्पोरेशन, इट वाज अ ह्यूज थिंग, यू नो, डायरेक्टर आईमा. सोच उस लेवल पे ले गया वो, और वो कहां एक लोअर डिवीजन क्लर्क थे, सोचो, स्टार्टेड लोअर डिवीजन क्लर्क एंड ही बिकेम द डायरेक्टर ऑफ ऑल इंडिया. कल ही आया था, मुकेश अंबानी के घर के मंदिर की जो बालाजी की फोटो है, बालाजी की मूर्ति है जी, ऑल फुल ऑफ डायमंड्स, 3,275 crores की मूर्ति है वो. एंड वो उसमें एक मग रखा हुआ है, मतलब इट्स ब्यूटिफुल, मतलब इट्स फुल ऑफ ग्रैटिट्यूड. मतलब वो रोज उसकी सफाई होती होगी, मतलब सी द थिंग, बिकॉज आप अगर कुछ आगे बढ़ना चाहते हो यू हैव टू थिंक दैट, अरे हम ये मूर्ति में इतने पैसे खर्च कर लेंगे, ऐसे थोड़ी होता है, सोच है ना. आपको बताओ एक अच्छा, चलो वैसे बोला नहीं चाहिए, शेयर नहीं करना, बट बताता हूँ आपको. You know, Varun मेरे साथ था, तो he has been kind of guiding me, training me in times of these, जो मैं डील कर रहा था उसे 4-5 साल से. तो कुछ टाइम पहले ना, he asked me to write, तू मेरे लिए चेक लिखा कर, जब भी मैं तेरी काउंसलिंग करता हूँ चेक लिखा कर. मैं पहले बहुत वो था यार, क्या मतलब है यार तुम पैसे, मतलब ऐसे मेरी, मैं बता रहा हूँ मेंटल स्टेट ये थी, ठीक है. He, what he told me, just changed my thought process. He told me, मैं थोड़ी ना कह रहा हूँ चेक, भाई जहां तक तेरी सोच जाती है, तो 1 lakh तू 1,000 rupees का लिख रहा है ना, सोच रहे तेरी सोच का जा रही, तो एक उसने मेरे कॉन्सेप्ट कर दिया 1 lakh का, तू 1 crore का लिख, मैंने मना किया है, तो वो लिख जहां तक तेरी सोच जा सकती है कि मैं इस बंदे को इतना दे सकता हूँ, क्योंकि मेरे को तो जितना तू सोच सकता है ना, तू उतना अर्न करेगा, तभी तो मैं तो तुझसे कह रहा, जब तू इसका अर्न करेगा तो मुझे उसका 10% देती हूँ. तो भाई मेरे को अपनी सोच बढ़ानी पड़ी, उसका उनका तो इन्वेस्टमेंट बढ़ा ही मेरे अंदर, मेरी अपनी सोच बढ़ानी पड़ी, because otherwise मैं छोटा सा होता हूं तो फिर मेरे को छोटा ही लगेगा. होता है when you are giving money, जब आपकी जेब से जाता है ना, तो वो दिल घट जाता है. और तो इसीलिए ना, उस ये ट्रेनिंग है, ये वो नहीं है, ये जो एक ये वहां पे यूनिवर्सिटी है, क्योंकि जब मैं वो रिसर्च कर रही थी ना, वहां पे यूनिवर्सिटी है जहां पे ट्रेन किया जाता है हाउ बिलियनियर माइंडसेट इज क्रिएटेड. And they were taught how to eat, how to think, bake, और अपने वो plans बनाते हैं. I was like, my God, and sure shot billionaires आते हैं उसमें से, मतलब 90% लोग बनते ही बनते हैं, because वो mindset, वो body set, वो soul set, वो heart set, हर चीज का set होना बहुत जरूरी है.
और यहाँ पे हम बचपन से माँ बाप को देखते हुए आए हैं ना, अरे इसको छोड़ना, इसको क्या फेंकना है, मत फेंको। और वहां पे आपकी एक भी चीज अगर टूटी हुई है, दे विल नॉट कीप इट बिकॉज दैट इज अ नेगेटिव एनर्जी। सो देयर आर सो मेनी फैक्टर्स विच अब हम अच्छा मोर ओवर व्हेन वी हैव गॉट करेंसीज, यू नो वी हैव गॉट कॉइन्स आल्सो, वी हैव गॉट 10 रुपी आल्सो, वी हैव गॉट 50 रुपीज आल्सो, वी हैव 100 रुपीज आल्सो, 2000 आल्सो एंड 500 आल्सो। You know, every currency, every note has its own vibration. So it is said never to keep 2000 note with 50 rupees note, 100 rupees note with 20 or 10 rupees note, not coins. Coins, that is why they are separated. They have different vibrations. Aap 2000 ka note hai, आप उसको रोज उठाओ, रोज उसको टच करो, उसको उसकी फीलिंग अलग आएगी आपको। यू फील दैट यू आर अ बिलियनेयर। जब आप 50 आएगी तो आप यू नो आप खुद सोच के देखो, एक भैया एक्सपेरिमेंट करके देखना। आज कॉइन उठाओगे ना, कॉइन की 10 रुपए का कॉइन है, अच्छा 10 रुपए का कॉइन है, तो आप सोचोगे क्या फीलिंग आ रही है, राइट डाउन द फीलिंग। जब आप 50 रुपए उठाओगे तो क्या फीलिंग आ रही है, क्या फीलिंग आ रही है। 100 रुपए उठाओगे तो क्या फीलिंग, 2000 आ रही है तो क्या, 2000 आओगे ना तो आपका हाथ थोड़ा सा थोड़ी सी अच्छी सी फीलिंग आनी शुरू हो जाएगी। So there are vibrations. So it is said. और ये मेरा भी रेड कलर का पर्स होता है, मेरे उस हर एक के कंपार्टमेंट्स बने हुए हैं, तीन कंपार्टमेंट्स रखती हूँ मैं। मेरा 2000 का नोट अलग होता है, 500 का नोट अलग होता है, 100 का नोट अलग होता है, और जाता है तो भी किस करते हुए जाता है, आता है तो भी किस करते हुए आता है। और कॉइन्स को अलग कभी भी, जब कहते हैं ना लेडीज के पर्स के अंदर सब भरा होता है, बट दैट इज वॉट द क्लटरिंग शुड नॉट बी देयर। जितना आप क्लीन रखोगे ना, देर इज अ स्पेस टू ब्रीथ। हर चीज के अंदर वाइब्रेशन है, हर बंदा हर चीज वाइब्रेशन मांगती है। अगर आप सब कुछ एक चीज में डाल के रखोगे, वो ब्रीथ नहीं होगी, तो दैट क्लटरिंग ब्लॉक्स योर थॉट प्रोसेस। देर इज सो मेनी थिंग्स यू नो। जब हमने लॉ अट्रैक्शन किया था तो हमारे को 3-4 दिन का प्रोग्राम था, वो कहता है आज आप घर जाके साफ करना, आज आप गाड़ी जाके, याद है विपिन भी कितना करवाता था। सो वेयरएवर यू आर सिटिंग, इट हैज टू बी स्पिक एंड स्पैन, दैट गिव्स यू अ रॉयल लुक। आपकी जितना क्लटरिंग होगी ना, तो आप वैसे आपको फर्क नहीं पड़ेगा, बट द फील दैट यू गेट इज नॉट अ रॉयल लुक। आप खुद फील करके देखना, एक बार मैसी कमरे में बैठो और एक बार क्लीन, नीट एंड क्लीन कमरा, तुम खुद को अपना कमरा, वाओ मेरा कमरा कितना सुंदर लग रहा है, वाओ everything is neat, wow, that's like a queen. So it's that feeling. So you have to feel that. So that is very, very important. So let us start. Okay, so ye kisne kiya tha dreams, choose three people and take their photographs. Kuch aaya dimag mein, kuch sign, kal to humne cute kiya tha shayad. ये तो क्यू वाली प्रैक्टिस थी, ये तो यस्टरडे तो क्यू वाली थी ना मैम। हाँ क्यू वाली बताओ, ये मैंने शायद चेंज करने के लिए। मैम मैं शेयर करना चाहूंगी इस पे। प्लीज प्लीज प्लीज। हाँ थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी अपॉर्चुनिटी टू शेयर दिस। आज ना जब मैं सवेरे उठी तो आई गॉट अ न्यूज कि एक एयर इंडिया का जो जेट प्लेन है दैट गॉट क्रैश्ड एंड मेनी पीपल डाइड एंड थिंग्स लाइक दैट। तो आई रियली थैंक गॉड कि मेरे पेरेंट्स अभी यहाँ पे हैं, दे वर थिंकिंग ऑफ फ्लाइंग इंडिया बट दे डिडंट। वाओ व्हाट अ ब्लेसिंग, जस्ट इमेजिन व्हाट अ ब्लेसिंग। इनफैक्ट मेरे भी एक हमने आज जो पुराना हमारा ग्रुप बना हुआ है उसके अंदर था कि द पेरेंट्स वर मिसिंग, दे वर इन द फ्लाइट एक्चुअली, दे वर मिसिंग एंड जब वो मेरे ख्याल से ऑफ ट्रैक होके किसी उसमें चला गया था पूरी घाटी वाटी में, सो वहां पे तो देन मेरे उनकी फैमिली के 6 लोग थे, उनकी फैमिली के 6 लोग थे और 6 के 6 बच गए और उनकी फोटोग्राफ खींच के मतलब उसके ग्रुप में शेयर की गई था, एवरीबॉडी वाज रेडी और सुबह से वो टेंशन में थे कि पता नहीं क्या होगा उनका। एंड जो इमेजिन देखो ना, जाको राखे साइया मार सके ना कोई, तो उनके साथ जो बैठे हुए थे उनकी डेथ हो गई। And they all were sitting in at different location, different places पे रखे हुए थे, but जब वो मिले तो मतलब वो एक तरह की नई जिंदगी मिलना, मतलब
थोड़ी बहुत खुरोचे तो डेफिनेटली दैट इज फाइन बट दे वर परफेक्टली फाइन दे वर हेल्दी फोटोग्राफ आई थी और आई वाज लाइक वाओ दैट इज व्हाट इट इज लाइक हम कहते हैं ना इसकी डेथ हो गई उसकी डेथ हो गई अरे डेथ हुई जिसकी जानी है उसकी चाहे कोविड है नहीं है उसने जाना ही है वो घर में बैठे बैठे भी गिर के चला जाएगा यू नेवर नो दैट इज ट्रू सो इट इज सच अ ब्लेसिंग सो दैट इज व्हाट वी कीप गिविंग ग्रेटिट्यूड टू थिंग्स यू नो दैट इज व्हाई यू अब ये आपको कल एक साइन मिला है यू मस्ट शो ग्रेटिट्यूड टू योर पेरेंट्स दैट्स ट्रू या रेगुलर बेसिस पे उनको ग्रेटिट्यूड करो और सबसे बड़ी बात है हमारी सबकी फैमिलीज में हमारे बड़े बुजुर्ग हैं और ये जो लॉकडाउन हुआ है कोविड-19 और सबसे बड़े बड़े लोगों को सबसे ज्यादा इन्फेक्शन अगर उनको कुछ हो जाता है तो प्रॉब्लम आ सकती है सो इट्स बेटर टू गिव देम लॉट्स ऑफ ग्रेटिट्यूड फॉर देयर हेल्थ सो दे आर प्रोटेक्टेड दे आर हेल्दी एंड दे आर परफेक्टली फाइन यू नो तो अगले 2-3 महीने के लिए जब तक ही पूरा खुलता नहीं है मुझे नहीं लगता कि अगले 3 महीने तक भी वी शुड स्टॉप टेकिंग प्रिकॉशन वी मस्ट कीप ऑन टेकिंग प्रिकॉशन तो वो करते रहना चाहिए या ग्रेट थैंक यू सो मच सो दैट इज अ वेरी बिग साइन टू शो ग्रेटिट्यूड टू द पेरेंट्स वेरी वेरी गुड थैंक यू फॉर टुडेस थैंक यू केनरी एंड टुडे इज द टॉपिक इज मेरे को नजर ही नहीं आ रहा मैजिकली ट्रांसफॉर्म मिस्टेक्स इनटू ब्लेसिंग्स यस एंड आगे पढ़ो टर्न योर वुंड्स इनटू वुंड्स इनटू विजडम आज हम सीखेंगे कि हम अपनी मिस्टेक्स को ब्लेसिंग्स में कैसे चेंज कर सकते हैं दैट इज द बेस्ट वे कि हम गलतियां तो हर इंसान से होती है और ये हो ही नहीं सकता कि गलतियां ना हो वी आर अ ह्यूमन डिजाइन तो हमारे से गलती होगी होगी तो गलतियां होती हैं गलतियों को अपने आप को ना पनिश नहीं करना चाहिए किसी भी तरह से गलती होती है एक्सेप्ट इट नाइसली शो द ग्रैटिट्यूड एंड टर्न इट इनटू एंड लुक एट इट व्हाट डिड यू गेट फ्रॉम इट व्हाट इज द हैप्पीनेस दैट यू गॉट एंड व्हाट हैव यू लर्नड फ्रॉम इट हम क्या करते हैं कुछ होता है गलती होती है उसको पकड़ के बैठ जाते हैं गिल्ट में चले जाते हैं ये गलती हो गई ये ऐसे हो गया उस इमोशन को पकड़ के बैठ जाते हैं Instead of getting attached to the emotions, please go to the learning. When you go to the learning, it will be beneficial for your growth. Not the mistake. Mistake har insaan se hote hai, har baar zindagi bhar hoti rahegi. The only thing is, ek mistake se ek emotion aayega, aur ek mistake se aapki learning aayegi. So emotion ko side mein karo aur learning ko pakad lo, taki next time wo aapse mil I mean, this. I think this is the formula to convert all the disasters into positive. Absolutely, yes. Very, very true. This is actually the way how you can turn it around. You know. And Monica, can we also pray for the loss of the pilot? You know, who sacrificed his life. Very true. We must. You know. Deepak Sathe. I think he sacrificed and saved a lot of lives. Yes. So, yes. Just for a moment, if we. All can pray for his soul. No more. Yes. There were two pilots and both of them are no more. Yeah. Okay. Both of them. Yeah. So, because वो यही होगा कि mind में उनका कि उनकी वजह से ये सब चीजों का सब लोगों का वो हुआ है. So वो guilt जो है वो काफी खराब कर देती है मतलब mind में. But they did their best, you know, whatever they did. Okay. This is the chapter. 26 magically transform mistakes into blessings. So who is taking lead to read this? Ma'am, I will. Okay, start. Magically transform mistakes into blessings. Turn your wounds into wisdom. Oprah Winfrey, media personality and businesswoman. Every single mistake is a blessing in disguise. Today's magical practice will prove it. Because you are about to discover that there are actually untold blessings hidden within every mistake. A child makes many mistakes while learning how to ride a bike or ride. And we don't give it a second thought because we know that through their mistakes, they will learn and eventually master what they are trying to do. So why is it that adults are so hard on themselves when they make a mistake? The same rule that applies to children also applies to you.
We all make mistakes. And if we didn't make them, we would never learn anything. And we would not grow any smarter or any wiser. Yeah. Hanji. We have the freedom to make our own choices. And that means we have the freedom to make mistakes. Mistakes can hurt. But if we don't learn from the mistakes we have made, the pain we have suffered from it has been for nothing. In fact, by the law of attraction, we will make the same mistakes over and over again until the consequences hurt us so much that we finally learn from it. It's the very reason why mistakes hurt, so that we do learn from them and don't make them repeatedly. Yeah, it is very, very important ki hum galtiyan karte hain na, hum unse agar nahi seekhte, you know, it is like a karma only. If we don't learn from our mistakes, to wo एपिसोड बार बार होगा, बार बार होगा, बार बार होगा और बार बार होगा. और बार बार अगर होता रहा है तो इसका मतलब है आपने नहीं सीखा. फिर पता है क्या होता है, फिर यूनिवर्स एक किक मारता है, ऐसी किक जो आपको इतनी जबरदस्त लगती है, तो अब आपको लगता है कि यार ये क्या हो गया मेरे साथ. यू नो, यू हैव टू लर्न फ्रॉम फर्स्ट मिस्टेक. दिस इज द डन, दिस इज द थिंग दैट हैव डन रॉन्ग, एक्सेप्ट इट, लर्न इट एंड जस्ट टेक द लर्निंग्स फ्रॉम इट. और हम तो सबसे पहले गलती करते हैं, उसको क्या करते हैं, उसको छुपाते रहते हैं, नहीं बताते. छोड़ना क्या दिखाना है किसी को, छोड़ना ये गलती कर दी हमने, छोड़ो ना, किसी को क्या बताना. द मोर वी हाइड इट, द मोर इट इज हाइलाइटेड. तो अगर हुई है, एक्सेप्टेड, एंड एक बहुत बड़ा जिगरा चाहिए उसको एक्सेप्ट करने का. और यही एक्सेप्टेंस नहीं होती है, सब में नहीं होती है एक्सेप्टेंस, कि आप सबके सामने फेस करके बोलो दिस इज व्हाट आई डिड. इट इज अ वेरी वेरी बिग थिंग. इनफैक्ट आई वुड लाइक टू शेयर अबाउट वरुण. यू नो अनमोल, तुम्हें मालूम होगा वरुण का, व्हेन वी वर डूइंग आईएलपी एंड ही वाज माय बडी, यू नो, वी वर टुगेदर. अच्छा, आपका बडी थे? आई नेवर न्यू दिस. ओह माय गॉड, यू टॉक टू मैं कहां का पता लगा. वरुण एंड आई आर बडीज आज की डेट में भी. आए, क्या बात है, बहुत. चलो फिर तो ट्राइंग, फिर तो मोनिका ट्राइंगल हो गया. और मैं भी दोनों का बड़ी हो गया. से पूछो वरुण, यू नो, अरुण अगर वहां भी था तब भी रात को जो मैं स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करती हूँ तो मैं उसके साथ शेयर जरूर करती हूँ. और मुझे बताते रहो, करते रहो, एंड वी टॉक अ लॉट, वी टॉक अ लॉट. You know, अभी हम गुरु जी के भी गए थे तो हम इकट्ठे गए थे. मतलब इट इज लाइक इट इज स्टिल माई बडी. सब बिल्कुल एकदम हमारा बहुत वो है. सो व्हेन वी वर डूइंग आईएलपी, उसने मुझे बाद में बताया था कि क्या चक्कर. आईएलपी में था वो, इंट्रोडक्शन लीडर सेकेंड या थर्ड लॉट में बन गया था. और ही वॉज माई बडी. तो हम लोग इकट्ठे ही पढ़ते थे, इकट्ठे ही करते थे. कुछ एग्जाम देना होता है उसके अंदर की कुछ याद करो, ये डिस्टिंक्शन याद करो, वो डिस्टिंक्शन याद करो. जब हम याद कर रहे होते थे ना, तो उसके लिए बाद में मुझे इतना डर लगता है, मोनिका तुम मेरे से पहले आयल बन जाएगी, कि मोनिका मेरे से पहले आयल बन जाएगी. मैं एक्चुअली पलवल में जॉब कर रही थी तो मेरे को टाइम बहुत कम होता था. आई यूज टू रीच होम बाय 6, मेरे पास इतना टाइम नहीं होता था, फिर घर आके काम भी करूँ, फिर वो मेरे को इतना टाइम नहीं मिल पाता था कि मैं याद करके डिस्टिंक्शन को वो सब करूँ. और वो उसने फटाफट पहले क्लियर कर लिया था, ही बिकेम द आयल फर्स्ट, यू नो. फिर उसके बाद ना, उसके बीच में एक ये बात हुई थी कि in front of the whole class, what was happened? उसने engineering join की थी, और engineering में three four years की होती है engineering. उसने 3 साल की थी, fourth year में उसने छोड़ दिया. और in between उसको job मिल गई थी, और job में उसने ये बोल रखा था कि मेरी engineering complete हो गई है. and then he was into job for 10 good years in that company, you know. अब जब Because you have to be very, very authentic. और विपिन हमारे जो लीडर हुआ करते थे, वो कहते थे झूठ कभी नहीं करना चाहिए, वो आपकी पर्सनैलिटी को इम्पैक्ट करता है. सो झूठ नहीं बोलना, गलती की है उसको मान लो. एंड यू वोंट बिलीव इट, वरुण ने अपने 10 साल की जॉब के अंदर अपने बॉस को जाके बोला कि मेरे पास डिग्री नहीं है, मेरे पास डिग्री नहीं है. तो अब वो इतना डरा हुआ था कि पता नहीं मेरा बॉस क्या बोलेगा, क्या नहीं बोलेगा. और सबसे अच्छी बात उसके बॉस ने बोली, मैंने
डिग्री लेके क्या करना है. यू आर डूइंग द परफेक्ट जॉब, आई जस्ट वॉन्ट दैट. कितनी बड़ी बात है जिस डिग्री की वजह से उसको ऑफिस में जॉब मिली. अब उसमें वो था, हिम्मत होनी चाहिए थी कि वो बोलने की. एंड दिस ही शेयर्ड इन आवर इंट्रोडक्शन लीडर प्रोग्राम कि आई हैव टोल्ड इन फ्रंट ऑफ माय बॉस एंड दैट आल्सो इन अ कॉन्फ्रेंस मीटिंग. बेबी बॉस को नहीं, उसके अलावा वो अपना जो बिजनेस कर रहे थे ना, तो अपने पार्टनर को उन्होंने सबसे पहले जाके बोला. पार्टनर भी बोला था लेकिन अपने उसको भी बोला, बिकॉज एक ही साथ है ना, इकट्ठा ही है ना. हाँ, वो और अपने क्लाइंट को भी बोला. क्लाइंट को भी उन्होंने परमिशन लेके अपने पार्टनर से, फिर क्लाइंट को भी बताया कि आई एम नॉट एन इंजीनियर, आई एम इंजीनियर बाय नॉलेज बट नॉट बाय डिग्री, नॉट बाय प्रोफेशन, आई एम एन इंजीनियर बट नॉट बाय डिग्री. यस, बट मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहती हूँ, इसके लिए बहुत बड़ा जिगरा चाहिए ये चीज बोलने की, जो तुम्हारी इतनी स्मूथ रनिंग है. हेलो मैम. हाय, हाउ आर यू? Yeah, I'm good. I want to add something. Yes, please. The genius in the world never had degrees. I don't know a single genius. Absolutely. Who had a degree? But हमारी दुनिया में ना एक degree बहुत बड़ा वो हो जाता है. और you know offices में they actually अब इतने साल काम किया, but वो ये उन्होंने बड़े easily देके खत्म कर दिया कि this is what it is. और इसके साथ एक विपिन ने एक कहानी और सुनाई थी कि एक काउंसलिंग के लिए बंदा उसके पास आता था और वो बिल्कुल कंट्रोल नहीं हो रहा था, पर्सनल कोचिंग वगैरह करता रहता था विपिन उसके साथ, तो वो कुछ वो संभल नहीं रहा था किसी से. तो विपिन के पास आया कि भैया, विपिन ने उसके काफी काउंसलिंग वगैरह की, कहता जाके पुलिस को बोल दे. हाँ, वो बिजनेस बहुत बड़ा बिजनेस मैन था, तो उसको कोचिंग के लिए आया. तो विपिन ने बोला, अगर मेरे से कोचिंग लेनी है तो यू हैव टू बी ट्रूथफुल, मैं तो ऐसे कोचिंग नहीं दूंगा. तो कह रहा उसके लिए क्या करना पड़ेगा, तुमने क्या क्या मिस्टेक्स किया अपनी जिंदगी में. उसने तीन मर्डर किए थे. और तो विपिन ने बोला, यू हैव टू एक्सेप्ट इट एंड गो टू द पुलिस एंड यू हैव टू एक्सेप्ट इट दैट यू हैव डन दैट मर्डर. तो क्योंकि वो विपिन को इतना मानता था, वो जाके पुलिस में अपने आप को सरेंडर कर दिया और उसने बोला मैंने मर्डर किए. कह रहे अब क्या होगा वो तब की तब देखी जाएगी, बट अभी तो मैं सच बोलूंगा. सो दिस एंड दिस इज द पावर व्हेन यू से अ ट्रुथ. और उसके बाद भी कुछ पेनल्टी लगा लोगों के, उसको छोड़ दिया गया था, मतलब वो भी ऐसा हुआ था. तो सच की बहुत बड़ी ताकत होती है. हम हर बहुत मतलब ये तूने किया, नहीं नहीं ये मैंने नहीं किया, हमें पता हमने किया है, हम इतनी से छोटी बात पे भी झूठ बोल देते हैं. बट ट्रुथ हैज अ पावर टू जस्ट बी ऑथेंटिक एंड बी truthful to everything, you know, your power will be doubled and multiplied you. That is the best part of this. नहीं मोनिका, इसका इम्पैक्ट भी तो होता है. देखो वरुण के माइंडसेट पे इम्पैक्ट था. वरुण की डायबिटीज जो हुई ना, वो इंसुलिन लेता था. Yes, yes. That happened because of this tension. He told me number of times कि मेरी डायबिटीज इस वजह से हो गई कि मैं, क्योंकि लोग क्या करते थे, लोग इंजीनियर कर करके बुलाते थे. बोला मेरे को कभी जस्टिफाई करने की जरूरत ही नहीं पड़ी लोगों को कि मैं इंजीनियर नहीं हूँ. मैं ये नहीं कि उसने झूठ बोला, कभी उसने झूठ अपनी तरफ से कभी नहीं बोला, बट इट वाज जस्ट कि लोग अज्यूम्ड एंड ही नेवर क्लेरिफाइड इट, बट दैट बिकेम सच अ टेंशन, यू नो, सोते जागते उसके दिमाग, उनके दिमाग में, उसको बुलाते थे एक्चुअली बट डायबिटीज का बुलाते थे तो दिन में उसके दिमाग में लगता था ये मुझे इंजीनियर बुलाते, मेरे पास डिग्री नहीं है. लेकिन आप ये देखो ना, चलो उसके पास डिग्री इज नथिंग बट अ पेपर, राइट? एग्जैक्टली. बट व्हेन ही वाज डूइंग द वर्क ओवर देयर, ही वाज डूइंग मतलब अपने हर तरह से रिसर्च करके, काम करके, 10 किताबें पढ़ के, he used to go and do that. और आज की डेट में जो वो कर रहा है ना, it's beautifully that he is doing training the employees और कैसे करके उसने जो क्रिएट किया हुआ environment, amazing. तो मतलब कहने का सिर्फ इतना है कि truthful, एक झूठ जो है वो आपके ऊपर, आपकी बॉडी पे एक परत चढ़ाता है और वो आपकी बॉडी पे इम्पैक्ट करता है. इसीलिए उसको डायबिटीज हुई, काफी हाई डोज पे थी, पर जिस दिन से उसने किया उसका वो भी इम्पैक्ट कम हो गया. वो जो मोनिका आप बता रहे थे तीन मर्डर वाला ना, वो सरदार जी थे एंड ही वाज, यू नो, उसकी प्रॉब्लम की ये थी, वो सो नहीं पाते थे, यू नो दैट, वो परेशान और सो नहीं पाते थे. तब था ना, काफी पुरानी. हाँ, मुझे याद है, मुझे याद है, मुझे याद है.
तो वो सिद्धार्थ तो मैं तो शुरू में मुझे पता लगा था, मैं डर गया था भाई, मैं उसके बगल में बैठना था उसके जब उसका नाम पता क्या था, मोनिका जसविंदर बंटी। अच्छा जी, कनाडा में आजकल, वो कनाडा में चले गए, आज उसका बर्थडे आज उसका बर्थडे, मैंने विश किया था उसको, तो उसका मैसेज भी आया मेरे को, अंजना जी थैंक यू सो मच। ओह क्या बात है, ग्रेट। सो देखो वहां पर वो है, वो जिन्होंने उसका मर्डर, उसके साथ भी तो यही हुआ था ना, उनका भी मर्डर कई लोगों ने किया था, इट वाज जस्ट दुश्मनी आपस में, एंड उनके घर चला गया था जिन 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 लोगों ने इसका मर्डर, इसकी फैमिली में मर्डर किया था, ठीक है, और उन्होंने, और ये भी मर्डर करना चाहता था उन लोगों का, कुछ इस तरह की स्टोरी थी। हमारे साथ तो इसने आईएलपी करी थी ना काफी बार, एग्जैक्टली वो काउंसलिंग के बाद फिर उसने आईएलपी ज्वाइन किया था, ये मुझे पता चला था कि उसके बाद। विपिन ने सॉन्ग कह दिया कि मैं तो नहीं गाइड करूंगा अगर आप सच नहीं बोलोगे। और पता है क्या है, उसको फोरम करवाने के लिए जब मेरा आईएलपी हो रहा था, मैंने ही फॉर्म भरा था उसका। अच्छा ओहो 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 ओहो, क्या बात है, क्या बात है, कनेक्शन निकल गया। मानिका ओनली चैप्टर, कम ऑन स्टार्ट द चैप्टर मानी, टू लर्न फ्रॉम अ मिस्टेक वी फर्स्ट हैव टू ओन इट। And this is where many people can become undone because they often blame someone else for their mistake. Let's consider the scenario of being pulled over by the police for speeding and being given a speeding ticket. Instead of taking responsibility for the fact that we are speeding, we blame the police because they were hiding in the bushes on the highway around a bend. We couldn't see them. They had a radar gun. And so we didn't stand a chance. But the mistake was ours because we were the ones who chose to speed. The problem with blaming other people for our mistake is that we will still suffer the pain and consequences of our mistakes, but we didn't learn from it. And so bingo, we will attract making the same mistake again. You are human. You will make mistakes. And it's one of the most beautiful things about being human. But you must learn from your mistakes. Otherwise, you will have a lot of unnecessary pain. Yeah, so pain aapki physical body mein kisi bhi form mein aayega. Aap chahe mistakes kar rahe ho, kuch kar rahe ho, agar aapne, because har mistake karne ka matlab kya hota hai? Ek heart pe kuch ek pressure padta hai. Ab wo jo heart pe pressure padta hai, aapne galti kari, aapne, hai Ram, maine ye kya kar dala? Ye mere se kya blunder ho gaya? My God, this is not done. तो उससे क्या हुआ, एक थॉट निकली, थॉट से इमोशन आया, इमोशन से क्या हुआ कि इमोशंस जो है वो आपके बॉडी पार्ट्स को अफेक्ट करते हैं, इट विल डैमेज सम और द अदर वे राउंड आपके, तभी जितने आप सोचते जाओगे, जितना आप उसको अपने अंदर डालते चले जाओगे, आज मेरे से गलती हो गई, आज मैंने इसको कह दिया, आज मैंने उसको कह दिया, वो इमोशन एक्यूमुलेट होती जा रही है, एंड देन What happens is it comes in your body in the form of a cancer, it comes in the form of a pain, or koi ek swelling ho jati hai, guilt, kuch bhi guilt bhi ban sakta hai, kuch bhi ho sakta hai, it could be anything, you know. So please apne aap ko bachcha samajh ke maaf kar do, because galtiyon se hi aap seekhte ho, jitni baar hi giroge usme learning hai, just leave the emotion and get up and Learn it and go ahead with it. That's it. You have got full right to do mistakes. जान के नहीं करना, but हाँ गलतियाँ होती, उसी से सीखते हैं, अगली बार थोड़ा ध्यान रखें. Yes. और मैम जब एक बार कभी गलती होती है तो दूसरी बार अगर कुछ वैसी चीज होने लगती है ना तो एक अंदर से एक अजीब सी फीलिंग होनी शुरू, अपने आप ही वो सेंसेशन आ जाती है कि मैं कर चुकी हूँ, कि कुछ सही नहीं है, कि यहीं पे रुक जाओ, वो फीलिंग आती है, तो वो मैं एक्चुअली रोक रहे होता है, गॉड की भगवान रोक रहा होता है कि भाई रुक जा, देता है साइन देता है कि फिर से वही करने जा रहा है, देख ले, सोच ले, करना है तो कर, सोच ले। हाउ डू यू लर्न फ्रॉम अ मिस्टेक? ग्रेटिट्यूड। नो मैटर हाउ बैड समथिंग मे सीम, दे आर ऑलवेज ऑलवेज मेनी थिंग्स टू बी ग्रेटफुल फॉर। व्हेन यू लुक फॉर एज मेनी थिंग्स एज यू कैन टू बी ग्रेटफुल फॉर इन अ मिस्टेक, यू मैजिकली ट्रांसफॉर्म द मिस्टेक इनटू ब्लेसिंग्स। Mistakes attract more mistakes and blessings attract more blessings. Which would you prefer?
Today, think about a mistake you have made in your life. It doesn't matter whether it was a big or small mistake, but choose one that still hurts when you think about it. Maybe you lost your temper with a person close to you and the relationship hasn't been the same since. Maybe you put blind faith in another person and got burned. Maybe you told a white lie to protect someone and because of it, you ended up in a difficult situation. You might have chosen the cheaper option on something and it will went wrong and ended up costing you a lot more. You might have thought you were making the right decision about something, but it completely backfired on you. Once you have chosen a mistake to magically transform into blessings, look for the things to be grateful for. To help you, there are two questions you can ask yourself. What did I learn from the mistake? What are the good things that came out of the mistake? Yeah. The most important things to be grateful for about every mistake are the things you learned from it. And no matter what the mistake, there are many good things that came out of it and altered your future for the better. Think this through very carefully and see if you can find a total of 10 blessings to be grateful for. Every blessing you find has some magical power. Write out your list in a gratitude journal or type them on a computer. Let's take the example of being caught speeding by a police car and receiving a fine. I am grateful to the police for wanting to protect me from harming myself because, after all, that was all they were trying to do. I'm grateful to the police because if I'm honest with myself, I was thinking about other things and I wasn't concentrating on the road. I'm grateful to the police because it was foolish to put myself at risk speeding with a tire that needed to be replaced. I'm grateful to the police for wake-up call. Being pulled over did affect me. It will make me watch my speed and drive more carefully in the future. I'm grateful to the police because somehow I had a wild idea that I could speed without getting caught and without putting myself in danger. The seriousness of the police made me face up to the fact that I was putting both myself and others in serious danger. I'm grateful to the police because if I think about my own family being put in danger by other speeding drivers, then I definitely want the police to stop speeding drivers. I'm really grateful to the police for the work they do in trying to ensure the safety of every person and family on the roads. I'm grateful to the police. They must see heartbreaking situations every day. And all they are trying to do is protect my life and my family's life. I'm grateful to the police for making sure that I arrived home safely and walked through the door to my family as I usually do. I'm grateful to the police because of all the possible consequences that could have stopped me from my speeding. The police pulling me over was the least harmful consequence and it could have been the biggest blessing of my life. I would strongly urge you to take any mistakes you have made in your life that you still feel bad about. And in your own time, follow this magnificent and magical practice. Think about it. Through one mistake, you have the power to bring many blessings. What else guarantees dividends like that? Magical practice number 26. Magically transform mistakes into blessing. Count your blessings. Make a list of 10 blessings. Write why you are grateful. Reread your list. And at the end of each blessing, say thank you. Thank you. Thank you. And feel as grateful for that blessing as you can. Choose one mistake you made in your life. Find a total of 10 blessings you are grateful for as a result of making that mistake and write them down. To help you find blessings, you can ask yourself the question, what did I learn from the mistake? And what are the good things that came out of the mistake? Just before you go to sleep tonight, hold your magic rock in one hand and say the magic words, thank you, for the best thing that happened during the day. Thank you. Thank you, Manvi, for creating such wonderfully this chapter. This is so beautiful, you know. Thank you, ma'am. Thank you so much. Thank you. Okay. So, turning into wisdom. Thank you. So, basically,
जैसे बच्चे गलती करते हैं हम भी गलती कर सकते हैं, तो बस हमारे को ये देखना है कि हमें उससे लर्निंग क्या है। अगर आप मिस्टेक्स पे फोकस करते रहोगे लॉ ऑफ अट्रैक्शन मिस्टेक्स पे टेक्स करता जाएगा, और आप ब्लेसिंग्स पे फोकस करोगे लॉ ऑफ अट्रैक्शन आपको ब्लेसिंग्स। सो किसी की भी गलती, सबसे बड़ी बात होती है कि गलती करते हैं, ऊपर से अपनी एक्सेप्टेंस ना करके हम दूसरे को कहते रहते हैं कि ये है इसकी गलती। ये ध्यान रखना, जब आप एक फिंगर दूसरे को पॉइंट कर रहे हो ना, तो ये तीन फिंगर्स ना आपको पॉइंट कर रही होती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल लुक एट यू व्हाट यू डिड, देन ओनली पॉइंट आउट टू द अदर पर्सन। जब हमने लैंडमार्क में डिस्टिंक्शंस किया था तो उसमें भी गलतियां हर एक इंसान से, हम सबसे होती थी गलती। हम लेट, कई बार लेट पहुंचते थे, कहते थे कंप्लीट करो, रिस्टोर योर इंटेग्रिटी। तो वी यूज टू गिव रीजंस कि आज ये हो गया, आज बारिश आ गई, ये वैसे नहीं होता था, बिकॉज वी यूज टू बी ऑन टाइम, हम 10-15 मिनट पहले ही पहुंचते थे। बट इट हैपन्स यू नो, क्योंकि मेरा जो टीकनी में स्कूल होता था तो मैं वहां से ड्राइव करके आती थी, आंधी तूफान में भी मतलब जैसे तैसे करके पहुंच जाते थे। कई बार होता था कि भाई टफ सिचुएशन थी और जैसे कर लेते थे पहुंच जाते थे। तो हमने एक चीज सबसे बहुत अच्छी लैंडमार्क में सीखी कि डोंट बाय रीजंस। आपने अगर गलती की है ना तो प्लीज उसको कवर अप मत करो रीजंस देके, यार मैंने ऐसे, पता है क्या हुआ, मैं यहां जा रहा था और उसने ऐसे कर दिया और इसलिए मैं लेट हो गया, ये कर रहा था। प्लीज व्हेन यू हैव डन अ मिस्टेक एक्सेप्ट इट, डोंट गिव रीजंस, उसको क्लैरिफाई मत करो। जितना क्लैरिफाई करोगे ना उतना बल्कि आप अपने और गलत वो कर रहे हो। सो एक्सेप्ट इट एंड नेक्स्ट टाइम आप वहीं पे आपने वही क्रिएट कर देना है कि आई विल मेक श्योर कि आई एम इन टाइम। वी यूज टू रिक्रिएट दैट। अनमोल चार स्टेप्स थे ना उसके रिस्टोर करने के इंटेग्रिटी। तो इट वॉज फर्स्ट आई रिस्टोर माई इंटेग्रिटी फॉर दिस रीजन, एंड आपको किसी के बोलने से पहले बोलना है, किसी को आने के सब कहेगा अरे ये क्या गलती कर दी तूने, बट दूसरे की वेट नहीं करनी है। It is you have to take the initiative. Who's going to whom? Whom? Who's going to whom? And then restore the integrity. Who's going to whom? And then create what is the learning that you have. And fresh word. Yeah. कि आपने क्या सीखा इससे? अब उसके बाद आप क्या declare कर रहे हैं? So that is the thing, you know, which means taking the complete responsibility of the mistake. In spite of situations, in spite of any person, किसी को आपकी commitment की responsibility आपकी है। अगर वो आप नहीं complete कर सकते, don't give reasons। मैंने तो time पे काम कर दिया था, उसने मेरे को नहीं दिया, इसलिए मैं, आपकी responsibility थी। तो accept it। आपने अगर ये चीजें करनी शुरू कर दी ना, you will see the power that you get in your personality will be amazing। And show gratitude to the things, the situations, the learnings that you have. And this is how you can convert your mistakes into blessings, because then you are showing lots of gratitude to it. That is what it is. So hamare ko responsibility ke definition, you know, responsibility ko agar aap dictionary mein dekhoge na, it's amazing. In words ke jo aap dekhoge aur uske andar jab jitne meanings nikal ke aate hai na, wo yehi hai. Kuch hua, koi kaam hua, वो हुआ या नहीं हुआ वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वो कोई सिचुएशन है, कोई बंदा है जिसकी वजह से नहीं हुआ, यू कैन नॉट टेक ऑल दोज थिंग्स, सिंस यू टुक इट, इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो ओन इट। जब आप ओन कर लेते हो ना, चीजें वैसे ही खत्म हो जाती है। सो दैट इज वाई कोई गलती होती है उसको ओन कर लो, पेन आता है उसको ओन कर लो, तो यू आर फ्री। मुझे कुछ फोन कॉल्स करने के लिए बोला था, एंड आई वॉज डूइंग इट इन द आफ्टरनून। सो द फर्स्ट कॉल वेंट नो रिप्लाई, द सेकेंड कॉलर सेड आई जस्ट गॉट कोविड पॉजिटिव रिपोर्ट। ओके, मैं तो हार्ट उधर टूट गया, आई डिड नॉट टू रिएक्ट। एंड देन आई वेंट टू द थर्ड कॉल, now the third caller said I don't have job only since 10 months. Okay, so abhi aise karke teen calls maine kar liye,
अभी मेरा हिम्मत नहीं हो रहा है कि मैं फोर्थ कॉल करूं क्या बोल के. डर बढ़ गया अभी. आई डोंट नो. सो यू नीड टू जस्ट हेल्प मी. व्हाट इज दिस अ मिस्टेक दैट आई एम डूइंग बाय नॉट मेकिंग द कॉल्स और व्हाट इज इट. बट व्हाई यू डोंट वांट टू मेक कॉल्स? व्हाट इज द प्रॉब्लम? हमें कॉल करने सिखाते थे. एक कॉल करने से पहले एक क्लियरिंग होती है माइंड में. यही मैं आपको जब हमने मैजिक सीखा ना, इट इज so I can actually relate my distinctions of landmark with this magic. So when you start doing any task, thank you, thank you, thank you. Magic dust डाला और आपने start करा और आपकी intention क्या है? The magnificent outcome of my calls is this. आप एक बताओ, art of living में आप उनको call कर रहे हो, उनकी जिंदगी में difference create करने के लिए, right? हाँ हाँ. So why are you taking it on your mind? बल्कि आप उनको support कर रहे हो. हाँ. So instead of listening, okay, COVID की मैं मान सकती हूँ कि quarantine हो गया होगा, वो नहीं कर सकता. Okay, God bless you, but make sure you take care of good health. मतलब आप देखो, call का मतलब होता है आपकी call को वो जिंदगी भर याद रखे और आपकी वो याद करे कि मेरे को एक call आया था और मैं art of living में गया और मेरी जिंदगी पलट गई. The intention with which you are going to call is the most important thing. Okay. हम लोग calls हमें भी करने के लिए दिए जाते थी और जब call करने से पहले हमें एक leader के पास clearing के लिए जाना पड़ता था. Because हम घर से जा रहे हैं, घर में रास्ते में कुछ हो गया, वो mind में चल रहा है, तो कभी भी किसी को भी बात करने से पहले your mind. माइंड क्लियर है तो आप किसी से कुछ भी बात कर सकते हो. जब आपके माइंड में जैसे एक ने आ गया, आपने अगला जो कॉल करना शुरू किया होगा ना, तो आपने सोचा होगा यार छोड़ यार अब मैं ये क्या करूँ. थर्ड डे और यार मेरे तो नौकरी नहीं है. ओहो, आपने देखो, यू आर बाइंग देयर रीजंस. यू डोंट हैव टू बाय योर रीजंस. स्टैंड फॉर देयर ट्रांसफॉर्मेशन. अगर आप ही उनके साथ दुख में, ओहो सब वाकई यार ये तो बहुत गलत बात है, यार मुझे नहीं, ये ठीक बात है, हाँ ठीक है फिर तो ठीक है, ओके जी बाय. ऐसे तो आप 100 कॉल्स भी कर लोगे ना. हाँ. तो कुछ नहीं होगा. यू हैव टू क्रिएट दैट पावरफुल, यू नो दैट एरिया पावरफुल. आपको वो बनाना पड़ेगा कि आप उनके लिए क्या करना चाहते हो. आपके हाथ पेपर पे लिखा होना चाहिए कि वाई यू हैव कॉल्ड दैम. And you have to enroll them into your possibility. The possibility is कि आप उनको एक life, ऐसी life देने जा रहे हो जो उन्होंने कभी सोची नहीं होगी. हाँ. You are getting an opportunity to create, to transform their lives into enlightenment. Yes. So be in that possibility ना. Right. और हर call के बाद आपको वो पढ़ना है. So I am here to create. I am here to transform this person into the new person with enlightenment so that he gets happiness in life. You are creating na? Such a wonderful cause you are creating. Agar aise chupoge, aapko itni achhi opportunity mili hai logo ko enroll karne ki, where you are giving happiness to them. You really want to be happy? Are you sure? Okay, guys, yes. If you really want to be happy, so if you trust me, if you trust on my things, you know, एक छोटी सी story भी सुना सकते हो, अपने बारे में भी बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो. So when you start doing those things, you start feeling happy. Every call you will be enlightened, you know, you will be alive with that possibility of transforming lives. Right. Anmol, you want to add to this something? Yes, I have one thing to add. Sunanda, मतलब ये मेरा style है, so I just will add that. I never, ever, ever stood for landmark in those calls. I just stood for making a difference in that human being's life. Yeah. मतलब मेरे दिल में सिर्फ ये था यार, मेरी बात हो रही है ना, मेरी बात से
उसकी जिंदगी में। मैं लैंडमार्क सच बता रहा हूँ, बोलने की बात नहीं है कभी, लेकिन मैं लैंडमार्क के लिए नहीं खड़ा होता था, मैं उस बंदे की जिंदगी पलटने के लिए खड़ा। वो पता है उससे क्या होता था, उससे क्या हुआ, और लैंडमार्क तो अपने आप, जैसे वो कहते हैं ना सक्सेस के पीछे वो मनी के पीछे मतलब सक्सेस के पीछे भाव, मनी तो अपने आप चेक मार के है। सेम थिंग, यू डोंट हैव टू स्टैंड फॉर सेलिंग कि भाई मैं इसको बेच रही हूँ या इसको आर्ट ऑफ लिविंग के लिए जा रहे हो, आपको नहीं आपकी लाइफ में क्या डिफरेंस। हाँ, हाउ कैन आई यू नो, यू जस्ट स्टैंड देयर फॉर दैट पर्सन। अगर वो ही इज डीलिंग विद, लेट्स से वो बंदे को फोन आया था ना, आई एम सॉरी बट आई सॉ सच अ ब्यूटीफुल अपॉर्चुनिटी इवन इन दैट कोविड 19 पेशेंट। रीजन बीइंग ही नीड्स, ही इज इन अ स्टेट ऑफ शॉक, ही नीड्स कंफर्ट एट दैट टाइम द बेस्ट, यू नो ही इज डीलिंग विद समथिंग राइट नाउ इन हिज हेड। एंड यू नो चक, सॉरी बट चक क्या जो भी आप ऑर्गेनाइजेशन रिप्रेजेंट कर रहे थे, दैट जस्ट स्टैंड फॉर दैट ह्यूमन बीइंग एंड जस्ट गिव हिम लव, जस्ट गिव हिम केयर, जस्ट गिव हिम हीलिंग्स, यू नो। अगर आप उसके लिए खड़े हो गए ना, वो इंसान ही आपका क्या बोलू आपका साथ हो गया ना, फिर जो कहोगे वो करने को तैयार हो जाएगा वो, टेक माई वर्ड फॉर इट। यू नो डोंट सी, बहुत सिंपल सी बात है, डोंट बी बायस्ड बाय द ऑर्गेनाइजेशन, be biased by, मैं तो even जो companies में काम करते हैं ना, be passionate about your work, just don't think about the companies. I tell you the most best, आप किसी भी product को मत, कभी कहते हैं ना कोई भी कभी product नहीं बेचता, खुशी बेचता, happiness बेचता, जितने customer care, जितनी companies के customer care के आपके phone आते हैं, product जो बेचते हैं हाँ, बहुत कम turnover ratio होगा। जो बंदा आपसे बात करेगा, सर आप कैसे हैं, अच्छा आपकी लाइफ में, आप जिसके साथ इंग्रॉस हो गए कन्वर्सेशन में, यू विल एंड अप बाइंग हिज प्रोडक्ट नो मैटर व्हाट ही इज सेलिंग। दैट इज द ब्यूटी, यू डोंट हैव टू सेल द प्रोडक्ट, यू हैव टू सेल योरसेल्फ टू हिम, दैट्स द होल आईडिया। यस, एंड अपनी क्रेडिबिलिटी क्रिएट कर दी, जब ट्रस्ट क्रिएट कर दिया, वो आंख बंद करके चले गए। वो एटलीस्ट ये मेरा स्टाइल रहा है, मैं ऐसे ही ऑपरेट करता हूं। दिस इज व्हाट इट इज, दिस इज एक्चुअल द ट्रुथ, यू नो, ऐसे ही कॉल्स हम करते थे ऐसे ही होता। हां वही, और दूसरी चीज फॉर देयर लाइव्स, एग्जैक्टली। आपको, आप जैसे उसने बोलना शुरू किया, आपको ना उसकी उसके पेन में घुस जाना है कि उसको ये महसूस हो रहा है, और अगर आप 10 मिनट उससे बात कर लेते ना, बहुत और उसके बाद उसको जो आप टर्न अराउंड करना शुरू होते, तो वो बंदा ही डिफरेंट मोल्ड उसमें चला जाता दुनिया में। आई थिंक आई टेक थिंग्स वेरी पर्सनली, आई नीड टू फर्स्ट गेट आउट ऑफ दैट। डेफिनेटली, एक आखिरी क्लियर, माइंड में आपके घर का कोई प्रेशर, कोई इम्पैक्ट, कुछ वो नहीं होना चाहिए, इट हैज टू बी आउट। First, you have to write down why you are doing these calls, for what. Yeah. और हर कॉल से पहले 3 बार उसको पढ़ लो, मैं इसलिए कर रही हूँ ना। हाँ, आपने ज्वाइन भी तो इसलिए किया था, आर्ट ऑफ लिविंग। बिल्कुल। Make difference in people's life. When you want to make the difference in people's life, you are getting an opportunity. Either you talk for 1 minute, or you talk for 10 minutes, or you talk for 1 hour. तो आपकी आवाज उसके कानों में गूंजनी चाहिए। This, she is the one. Who has transformed my life? I'm so grateful. You know, Sunanda, trust me, Sunanda, I have had callbacks from people saying ki I want to speak to Anmol only. Who was that guy? Usko karna hai. Reason, bas it. Unhone bola, we'll take some time, we'll think. Okay, please take. People called me back, you know, called on landline numbers. Mujhe Vishal ka aata tha, Anmol, yaar, you need to call back on this. Manit bolti thi, because people used to turn around and ask for me specifically. Absolutely. Reason was only because my stand for their life was there. और कुछ नहीं था, मैंने उन्हें कुछ नहीं दिया। I understood. Yeah. Ma'am. एक आखिरी चीज मैं ऐड कर दूँ। The way you say, वो एक clearing में आ जाएगा, but the way you say hello to the other person, hello means hi, the first word, that creates the whole sense of your call. Take my word for it. आप जिस sense से उस सामने वाले बंदे को hello कहते हैं, अगर आप warm जेन्युइननेस से फिल होके, लव से फिल होके आप हेलो बोलोगे ना, वो उस तक पहुंचता है, एनर्जी है, वाइब्रेशन है, उस तक पहुंचती है, वो अपने आप कनेक्ट हो जाएगा। अगर आपके मन में, वही जो मैं बोला क्लियरिंग, आपके मन में कुछ अपना चल रहा है, कुछ एजेंडा चल रहा है, कुछ बैकमाइंड चल रहा है, वो आप हेलो बोल रहे हो उसको, वो भी ट्रांसमिट, वो एनर्जी हेलो का वाइब्रेशन ही वही बन जाएगा। तो जब आपकी फ्रस्ट्रेशन है ना, फ्रस्ट्रेशन है कि यार क्या है, मैं सुबह से 10 कॉल कर चुका, एक भी नहीं मान रहा यार, ये कोई बात थोड़ी होती। वही वाइब्रेशन से जब आप अगली कॉल करोगे ना, वो वाइब्रेशन, वो भी ऐसे ही होगा। एवरी कॉल द सेम एनर्जी, द सेम
वाइब्रेशन द सेम यू नो मेकिंग डिफरेंस इन पीपल्स लाइफ दैट उस प्लेस से खड़े होके आपको कॉल करना ठीक है थैंक यू कैन आई ऐड टू दिस लाइक जब आप कॉल कर रहे हो सुनंदा तो उसमें ये नहीं लगना चाहिए कि दैट यू आर सेलिंग समथिंग यू नो इट इज जस्ट अ स्टाइल ऑफ कम्युनिकेशन तुमको लगना चाहिए लाइक इट्स अ गिफ्ट ऑफ लाइफ व्हिच यू आर प्रेजेंटिंग टू देम Yeah. So that is, I feel, is just an art of communication which matters. So, मेरा बोलने का मतलब ये था मनिका, like people gave such answers na, like वो ये वो तो वही कहेंगे ना वो बेचारे जिससे जूझ रहे हैं. Yeah, you should not buy the reasons that they are saying. You know, they are selling the reasons. They are giving you the reasons. यार ये है, यार वो है. वो उनका नेचर है. But where are you standing? That is the most important. Sure. Yeah. Got it. Okay. Thank you. We'll try to do more tomorrow. Yes. So, याद रखना सपने तुम्हारे हैं तो पूरा भी तुम ही करोगे ना तुम्हारे हालात तुम्हारे हिसाब से होंगे ना चीजें तुम्हारे हिसाब से होंगी और ना लोग तुम्हारे हिसाब से होंगे तो आपको खुद ही क्रिएट करना है सारा कुछ सारी चीजें So, it's a beautiful video we have. Okay. अरे कहाँ चला गया ये विक्रम आप कुछ कह रहे थे उस समय सॉरी आई गॉट डिस्कनेक्टेड आप कुछ कह रहे थे बताओ मैम जैसे अभी आपने बोला ना कॉल की क्लियरिंग हम किसी से बात करते हैं तो इंटेंशनली हमारी किसी भी चीज के लिए क्या इंटेंशन है इवन आई गॉट एन अपॉर्चुनिटी टू मीट माय फंड मैनेजर क्योंकि एक एसेट को ऑनलाइन स्टॉक मार्केट में बैठने से पहले क्योंकि ही सिटिंग एट अ कॉर्पस ऑफ मोर देन 5,000, 10,000, 15,000 करोड़ और मॉर्निंग में 9 बजे बैठने से पहले उनका क्या माइंडसेट है तो आई एम जस्ट शेयरिंग दैट He has a questionnaire of 20 questions ki what he had in the morning, khana kya khaya, kal raat ko unhone apne bachcho ke saath kya kiya, family ke saath time kaise bitaya aur usse pehle ki did he has a sound sleep kyunki ek company ka ye questionnaire isliye hai ki kahin agar us aadmi ka bent of mind disturb hai to 15,000 crore rupaye lage hue hain and it can जस्ट अ स्प्लिट ऑफ अ सेकंड आई थिंक सुजाता को पता होगा अगर वो ऑनलाइन में है कि एक गलत कॉल कितना बड़ा इम्पैक्ट डाल सकती है तो हमारी जो कॉल्स भी होती है मैम इमेजिन कीजिए उसका कितना बड़ा इम्पैक्ट हो सकता है एवरी कॉल इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वाओ व्हाट अ शेयरिंग मैन जो इंटेंशन है वो थैंक यू या इंटेंशन हैज टू बी इंटेंशन इज वेरी इंपॉर्टेंट यस So how do you use the law of attraction to actually change a past mistake that you made? Have you ever thought about that before? Because actually, everything that we think in this moment, we manifest into that next reality. So actually, correcting the past is extremely, extremely possible. And we're going to dive deep into it in this video. But before we get into it, showreel, hit it. And you're probably panicking, right? Now, first of all, the first thing you need to do is to stop panicking. Why? Because remember this, we don't attract what we want, we attract what we are. So in moments like this of panic where you're thinking, I've made a mistake, and you're thinking, shit, what am I going to do? Actually, you are in low vibrational frequencies. And so when you're in low vibrational frequencies of fear, of doubt, without trust, then what happens is everything that you think will work for you starts working against you. So all your doubts and fears start to manifest. So if there is something that you've done that you want to correct and you're thinking, why did I say that? Why did I do that? Why did I take that action? Right now, your time needs to be on first, take a deep breath. Slow exhale. Calm the energies, calm the breath and calm the mind. Because always remember, there is nothing in existence. You cannot find anything, whether it's the lights, whether it's the carpet, whether it's the floor, whether it's the doors. There is no thing that is in physical existence that wasn't created from thought. Somebody had to think about something to create everything that's in physical reality. So if you are not wanting,
a physical reality reaction or response from the universe or people around you, then it's very important to stop the thinking. So right now, the first step will always be calm the mind, stop the thought. Don't allow the thought to go where you don't want it to go, okay? Don't allow you to think about the things that you don't want, because remember, you attract the things you want and you attract the things that you don't want. You attract thought and emotion. So suspend thought, breath, focus on breath. You can't be focused entirely on breath and be thinking about everything else at the same time, right? So be focused purely on breath, the quality of breath. That will calm the mind and calm the thinking. Second thing is balance out the energies. So first of all, you need to balance out the energies. Make sure that you are not in the vibration of doubt, of fear, of thinking, oh shit, what's gonna happen? You can't be thinking that. Right now, you need to be in a peaceful state. So how can we correct it instantly? Actually, the easiest way to change your vibration is to use gratitude, right? If you really think about it, you can't be angry and grateful at the same time. So that is what we call a pattern interrupt. So while you've made a mistake, you're saying, hey, okay, how do I pass an interrupt? Well, think of something that's funny. Think of something that makes you laugh. Think of someone that makes you feel in love and joyful. So that will be a pattern interrupt. And focus intensely on that thing. So once you've done that, we have now cleared the mind and we've cleared the vibration. Now it's time to say, how do we recreate the destiny or recreate what we're about to manifest, right? So this is changing our mistake. So what we can do is we can do a very powerful visualization. And how that works is because mind is calm, emotions are detached. And make sure throughout this whole process that no emotions are attached to the situation. And so what we do is very simple. We will close our eyes and then we visualize. And what do we visualize? You visualize back to the scenario that you want to change. Okay. Now, I know some of you will think, wait there a second, and skeptical mind will come in and say, this isn't real. Like, you're just imagining things. You're trying to like visualize something and fake it in your head and it's not real and it's never going to happen. Let me tell you something. If you believe that, then definitely it will not work for you. Because everything starts from thought, belief. Everything is from belief. But you need to think this way. And this is how I started getting into this in the first place, the whole thing about the law of attraction. Because this isn't some woo-woo crazy thing. Because if you think of it like this, right? By trying this method, what have you got to lose? That's how I started my journey, right? It's kind of like, wait there a second. You're saying you can just sit there, visualize, and something's manifest into reality. I don't believe that stuff. Well, that's okay. Don't believe, it's fine. But what I'm saying is actually by closing your eyes and trying visualizing, you don't lose anything. If there's a mistake that you've made, it's made already. So, okay, shit hits the fan. The results are coming anyway. So what are you going to do? So you have no other opportunity anyway. So why not just give it a try? You can be in doubt, right? But just give it a try and see the results. It's crazy. It really is crazy. I don't know if you've ever had a moment like this before. Maybe one time you're like worrying about something, and you're sure that that thing happened. So let's say, for example, I don't know, you did something humiliating, whatever the thing was, right? And you are sure that thing happened, right? And you are so fearful of, did anybody see it? And actually, when it came to reality and you started speaking to your friends, nobody actually seen it. And you're like, hey, wait there a second, that can't be true. So what about moments like that when you're sure that something happened, but then in reality it didn't happen? How can you explain these things? In this world, there are no coincidences. And everything happens for a reason. Everything is manifested. And miracles, they happen. They happen for us all the time. Sometimes we call it luck. We just say, oh, I don't know, I got lucky. But you can't wrap your logical mind around it because everything is energy and everything is manifested via vibration, attracting vibration. So when you go into the scenario, what you do, mind is calm, no thought, vibration is calm, in peace and bliss. Gratitude is there, joyful. And then what we do is we go back to the scenario that we want to correct. And in that scenario, we do it the different way, the way that we want it to be, the way that is perfect. Make sure we are thinking, we're feeling it as if it's actually happening. Okay? Be in that visual. Feel the emotion, feel the calmness that everything is okay. Feel that everything is calm and the results, the response, there's no response from anybody because everything is okay. Everything's beautiful. Everybody's happy. Everything's peaceful. Be in that state only. Visualize and see it nice and clearly.
And then when you slowly come out, so you do that, maybe 5 minutes will be enough. You do it anymore, you probably go crazy. So 5 minutes, that'll be enough. And then you come out. When you come out, the most important thing to do now is what I say in my book. I say, set it and forget it. Right? Now, your manifestation role is done. Your practice is done. You can't be thinking, oh, I hope it worked. Because when you say, I hope it worked, it means that I believe it doesn't work. It's not working. Right? And I'm fearful and I'm doubtful. When you're in fear and doubt, you're back into the vibrational frequency. So don't allow that to happen. So you're thinking, well, if I made a huge mistake, how do I get my mind off it? Let me tell you the secret behind after you've corrected the mistake in visualization. The secret behind it is to live in every moment. So let me say, if something happened yesterday, or maybe you said something this morning, or maybe something happened last week, right? What can we do now? Very simple. I'm looking in this moment, there are no problems. Always remember that. In this moment now, there are no problems. Right? Right now, I see a room, some lights, a camera, some people, and there's no problem here, right? There is only problem in past, but moment we think about past, we manifest the past into future. So don't be there. Focus in every moment. Look around you. Look at the trees, look at the birds, look at the things around you, smile. Just do the acts that you should do in those moments, the tasks that you should be doing, right? And keep focusing on that. The moment your mind drifts, don't allow it to drift. Bring it back. Take an inhale and exhale. Come back into the moment, right? And watch the miracles manifest before you. Watch everything just come to peace and everything's okay. Guys, hope this video has been of use to you. If it has, please do hit the thumb. So this is how I have been telling you all our vibrations. Just wanted to show you that this is what it is and how you can come out of it also. इसलिए अपने आप guilt नहीं रखना किसी भी चीज़ के लिए. Monica, why don't you share with everybody the magic duster thing? Yeah, it was amazing. हाँ. So. वो बताओ ना वो delete कर सकते हो उसका. Yes, very true. So let us do one activity. अभी कोई पास्ट में सोचो कोई गलती अगर आपसे हुई हुई है तो जस्ट विजुअलाइज इट अपने आंख में वो विजुअलाइज करो एक सोच लो एक गलती सोच लो जो आपने कभी पीछे हुई है गलती हुई है और आपको लगता है कि वो गलती हो गई मेरे से जस्ट कीप दैट इन योर माइंड एंड जस्ट क्लोज योर आइज ऑल ऑफ यू Just visualize whatever happened, जो वो moment हो रहा है. There is a screen in front of your eyes, and that scene is happening. और वो गलती हो गई आपसे. Your eyes will remain closed only. Now you take your right hand. And imagine your right hand's got a magic wand into his eye with your hand, you know. And usko ek palm ko khol lena hai as if it is a duster kind of a thing. Aur wo magic wand hai aapka. And now what you're going to do is, I am removing this moment just usko jaise wiper rub karta hai, waise hi apne haath ko rub karte jana hai. Wo scene आपके स्क्रीन पे आ रहा है अब आप में हाथ से उसको रब उस इंटेंशन से करो कि वो पूरा रब होता जा रहा है पूरा स्क्रीन रब कर देना जब तक कि पूरा वाइट नहीं हो जाता रब इट टिल यू गेट अ वाइट स्क्रीन सो बी इट Now put your hand down. Now you can recreate that scene. ऐसे ही मूवी चल रही है सामने स्क्रीन है एंड उसको रिक्रिएट कर दो Thank you, God, thank you, universe, for allowing me to recreate it.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Now you can open your eyes. It is a beautiful exercise. आपसे कभी भी कोई भी गलती हो जाती है, कुछ भी हो जाता है, and you can do it and you will see the peace of mind that you get. 2 मिनट लगते हो, फटाफट से कर लो. Just say gratitude, just show gratitude and see कि क्या है. और ये एक्सरसाइज जरूर करना जो आज जी जो असाइनमेंट है आज हमारी, आज आपकी एक असाइनमेंट है कि आपने अपने टाइम के आपने पिछले जो भी 2-4 महीने में 10 मिस्टेक्स को देखना है और उन 10 मिस्टेक्स को ब्लेसिंग्स में कन्वर्ट करना है. कैसे? पहली गलती ये हुई थी, इसके अंदर मेरी क्या लर्निंग थी और क्या अच्छा आया. दूसरी गलती, इसके अंदर मेरी क्या लर्निंग है और उसका क्या अच्छा आया. तीसरी गलती, उसमें क्या लर्निंग है और क्या अच्छा आया. यू हैव टू मेक द टेबल काइंड ऑफ अ थिंग फॉर 10 मिस्टेक्स एंड रात को मैजिक रॉक के साथ बेस्ट मोमेंट ऑफ द डे यू कैन गो अहेड. दैट इज अ वे, यू नो. अब हम गलती भी करेंगे तो हम उसको रिक्रिएट कर सकते हैं. एवरी सो आपके पास दिन क्रिएट करने की पावर है, आपके पास मीटिंग या आउटकम की पावर है, आपके किस चीज की पावर नहीं, आपके पास सारी पावर्स है. तो ओनली थिंग इज यू हैव टू मेक श्योर कि दिस इज हैपनिंग इन योर एंड यू आर क्रिएटिंग इट. एक्चुअली क्या हो रहा है, एक जब मैजिक तो हो रहा है लेकिन विश्वास नहीं होता ये कैसे हो सकता है, क्योंकि हम आदत है ना, हमें आदत है गालियां खाने की, हमें आदत है कंप्लेंट करने की, हमें आदत है ये चीजें करने की. तो वो दिन अजीब सा होता जा रहा है कि ये क्या हो क्या रहा है हमारे साथ. यू आर इन अ मैजिक वर्ल्ड. तो इमेजिन आप, अब आपको ये भी समझ आ रहा होगा कि थिंग्स हैव स्टार्टेड हैपनिंग विदाउट मिस हैपनिंग, विदाउट मिस हैपनिंग एंड यू आर मिसिंग दैट मिस हैपनिंग्स बिकॉज नाउ यू हैव बिकम मैजिशियंस, यू नो, एंड यू आर अलाउइंग द मैजिक टू हैपन इन योर लाइफ, मिरेकल्स टू हैपन इन योर लाइफ. जो हमारा नहीं होता ना, हमें आदत नहीं है ना, इसीलिए हमारे साथ ऐसे हो रहा है. सो प्लीज बी दैट मैजिशियन, बी दैट थिंग, बी दैट पर्सनालिटी सो दैट यू कैन क्रिएट मिरेकल्स इन योर लाइफ. अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए क्रिएट दैट. वो नहीं हो सकता तो कम से कम हम अपने यूनिवर्स के लिए कर सकते हैं. अब कल जो प्लेन है, जितने लोग की डेथ हो गया एटलीस्ट उनको ब्लेसिंग्स दे सकते हैं, जो सफर कर रहे हैं उनको हम अपनी हीलिंग्स भेज सकते हैं. सो यू हैव द पावर टू डू एनीथिंग. आपके हाथ में मैजिकल हैंड है, आप दुनिया का किसी कोने में कुछ भी करो, एक ब्लिंक ऑफ एन आईज यू कैन सेंड द वाइब्रेशंस. सो पावरफुल यू आर, बट विद दैट हायर वाइब्रेशंस, नॉट विद दैट की मैंने ऐसे. अपने कंप्लेंट्स बंद कर दो, बिकॉज आई डोंट थिंक वन वी शुड हैव कंप्लेंट्स. यू नो यू आर हैव कम अबव देन द कंप्लेंट्स. Thank you so much. Anybody has to share anything, any question, anything that you want to ask? You. Thank you. Thank you. Okay, let's wind up. See you tomorrow. Thank you so much. And thank you. Thank you. Thank you. Thank you, ma'am. Bye-bye. Good night. Thank you. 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 Thank you so much.